लगातार बारिश के चलते थाना पेनाट क्षेत्र के गांव क्योरी के एक घर में बड़ा हादसा हो गया। बारिश की सीलन की वजह से घर की दीवार अचानक धड़ाम से गिर गई, जिसके मलबे के नीचे लगभग 4 लोग दब गए। घायलों को ग्रामीणों की मदद से बाहर निकाला गया और उन्हें उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। आगरा जिले के थाना पेनाट क्षेत्र के गांव क्योरी से एक दर्दनाक मामला सामने आया है। गांव के एक घर की दीवार धड़ाम से गिर पड़ी। दरअसल बारिश की सीलन के चलते दीवार नम हो गई थी, जिस कारण वह धड़ाम से नीचे गिर गई। दीवार के गिरने से मलबे के नीचे 4 लोग दब गए। चारों गंभीर रूप से घायल हो गए। मौके पर पहुंचे ग्रामीणों ने दीवार के मलबे से सभी को बाहर निकाला। घायल अवस्था में उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उनका इलाज चल रहा है। डीजी महाराज न्यूज के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।